आप देख रहे हैं डॉक्टर अर्जुन दास खत्री वीडियो चैनल। मैं आपको होम्योपैथिक दवाओं के बारे में बता रहा हूँ। यदि आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और उसको लाइक कीजिए और अपने मित्रों के साथ शेयर भी कीजिए ताकि अच्छी बातों का अधिक से अधिक प्रसार हो सके। आज मैं आपको बताऊंगा खांसी की दवा। जैसा मैंने पूर्व में कहा है, होम्योपैथिक में एक एक रोग की अनेक दवाइयाँ होती हैं जो उनके लक्षण के अनुसार बदलती रहती हैं। एक ही दवा बहुत दिनों तक नहीं ली जाती। यदि किसी दवा से 2-3-4 दिन में अंतर नहीं पड़ रहा है तो इसका अर्थ होता है उसे बंद करना है, देखना है और कौन सी दवा अच्छी से काम करेगी, क्योंकि लाभ तो तुरंत दिखने लगता है, बहुत जल्दी दिखता है। तो उसके लिए जो खांसी है, खांसी के लिए तो बहुत सारी 150 करीब दवाइयाँ होंगी और अलग अलग शक्ति की। कम पावर तो कौन सी बताई जाए, तो ये थोड़ी सी असुविधाजनक स्थिति होती है। तो इसलिए मैं आपको कोई विशिष्ट दवा होम्योपैथी की अलग से ना बता के एक कफ सिरप के बारे में बताऊंगा जो मेरे अनुभव से अच्छा लाभदायक सिद्ध हुआ है। 100 ml और 500 ml के दो साइज में शीशी आती है कफ सिरप। उसका नाम है वीजल कफ सिरप। ये देखिए, वीजल कफ सिरप, यही कंपनी बनाती है वीजल नाम की। तो इसकी 2 चम्मच सुबह शाम, बहुत हो तो 3 बार एक आध दिन ले ली, फिर 2 बार बहुत पर्याप्त है। तो यदि इसकी आपको 2 दिन के अंदर, 1 दिन के अंदर ही बल्कि 2 खुराक लिया आपने, तो आपको खांसी में आराम मिलना चाहिए। और अगर 2-3 दिन के बाद भी नहीं मिलता है तो फिर आपको चिकित्सक को पूछना पड़ेगा कि भाई अब आपकी खांसी के लिए कौन सी दवा उपयुक्त है। होम्योपैथिक दवाइयाँ विपरीत प्रभाव नहीं करती प्रायः, और इसको आप बच्चों को भी दे सकते हैं। बड़े लोग 1 चम्मच लेते हैं तो छोटे बच्चों को आधा चम्मच देते हैं, तो उसमें कोई क्षति की बात नहीं है। अब एक विशेष परिस्थिति पैदा होती है, वो होती है कि व्यक्ति सामान्य रूप से ठीक है, परंतु जैसे ही लेटता है उसे खांसी पड़ जाती है। तो एक ही विशेष लक्षण है, क्या? जैसे लेटता है वैसे ही खांसी बढ़ जाती है। अब यदि ये सिम्टम है तो आप कितने कफ सिरप पी डालें, आपको लाभ नहीं होगा। आप होम्योपैथी पिएँ, आयुर्वेदिक पिएँ, एलोपैथिक पिएँ, कुछ भी पिएँ, आपको सामान्य रूप से लाभ नहीं होगा, बहुत समय लगेगा। उसके लिए एक विशिष्ट दवा है, वो है हायोसियामस। ये देखिए, उसके लिए जो विशिष्ट दवा है वो है हायोसियामस। आप सब दवाइयाँ बंद करके दिन में 3 बार उसको लीजिए, सुबह दोपहर शाम, 4-4 5-5 गोली। ये अगर लिक्विड है तो 1-1 2-2 बूंद 2-3 चम्मच पानी में, तो आपको देखेंगे कि आपकी खांसी कम होने लग गई और कुछ दिनों में ठीक हो जाएगी। तो खांसी के लिए मैंने आपको ये दवाइयाँ बताई हैं, आप इनका उपयोग करके देख सकते हैं। लेकिन यदि आपको 1-2 दिन में लाभ नहीं मिलता, 2 दिन में भी नहीं आपको लगता कि कुछ अंतर हो रहा है, तो फिर आपको लापरवाही ना करके चिकित्सक को दिखाना चाहिए, उससे दवा लेनी चाहिए।